નમસ્કાર દોસ્તો સ્વાગત છે આપ સર્વાનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ ઓશન કોચિંગ ક્લાસીસ પર મિત્રો ધોરણ ચારની ધોરણ સાતની હિન્દી વિષયની એકવીસ નવ બે હજાર ચોવીસના રોજની જે એકમ કસોટી છે એ ઓરિજિનલ એકમ કસોટી તેના મોડલ પ્રશ્નપત્રનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડીયોની અંદર જોવાના છીએ મિત્રો અત્યાર સુધીની ધોરણ સાતની જેટલી પણ એકમ કસોટીઓ લેવાય છે તે બધી જે એકમ કસોટીઓના ઓરિજિનલ પ્રશ્ન બેંકના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનના વિડીયો અને પીડીએફ આપણી ચેનલ ઉપર મુકાઈ ચૂક્યા છે આ વિડીયો અને પીડીએફનો અભ્યાસ કરવા માટેની લિંક તમને ડિસ્ક્રિપ્શન ની અંદર મળી જશે જરૂરથી તેનો અભ્યાસ કરી લેજો સાથે સાથે આપણા વોટ્સઅપ ની અંદર પણ જરૂરથી જોડાઈ જજો જેથી કરીને આવનારા તમામ વિડીયો અને ની લિંક તમને વોટ્સઅપ પર પ્રાપ્ત થતી રહે ચાલો તો શરૂ કરીએ ધોરણ સાત વિષય હિન્દી એકવીસ નવ બે હજાર ચોવીસ अनु एकम कसोटी नु संपूर्ण सॉल्यूशन एवं प्रश्न नंबर 1 निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न के उत्तर के लिए दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनिए में पहलू पाटन कहां है तो जवाब આવશે विकल्प ए उत्तर गुजरात में बीजू बंजारा सामान ढोने के लिए खाली जगह उपयोग करता था तो जवाब આવશે विकल्प सी ऊंटो का त्रिभुज कोयल की खाली जगह निराली होती है तो विकल्प डी कुक चौथा मकान मालिक कितने महीने का किराया लेने आया था तो जवाब આવશે विकल्प बी 4 પાંચમું બસ મેં ડ્રાઈવર કે બેઠને કી જગકો ક્યાં કહેતે હે તો જવાબ આવશે વિકલ્પ સી કેબિન મિત્રો ધોરણ સાતની તારીખ એકવીસ નવ બે હજાર ચોવીસના રોજની હિન્દી વિષયની ઓરિજિનલ પ્રશ્ન બેંકના સોલ્યુશનની જે પીડીએફ છે તે મેળવવા માટે આપણા વોટ્સઅપ ગ્રુપની અંદર જરૂરથી જોડાઈ જજો જેથી કરીને આવનારા તમામ વિડીયો અને પીડીએફની લિંક તમને વોટ્સઅપ પર પ્રાપ્ત થતી રહે ત્યાર પછી છે પ્રશ્ન નંબર બે કોષ્ટક મેસે ઉચિત શબ્દ ચૂન કર રિક્ત સ્થાનોની પૂર્તિ કીજે પેલું મેદાનોમે વનબાગોમાં જબ ખાલી જગ્યા લહેરાતી હે તો જવાબ આવશે હરિયાળી है जग के खाली जगह प्रभु तब याद तुम्हारी आती है तो सिर्जनहार त्रीजो अपने कुत्ते को सेठ के यहाँ खाली जगह रखने में बंजारे को बहुत दुख हुआ तो गिरवी पंथ है निराले सबकी खाली जगह तो एक है तो मंजिल कई लोग खाली जगह की बातें करते हैं उन्हें अपनाते नहीं तो आदर्श त्यार पची प्रश्न नंबर तरह चित्र का अवलोकन करके प्रश्नों के उत्तर दीजिए तो यहाँ ते जु सको जो, जो चित्र अपन आपेलुशर से पहलो सवाल टायर के अलावा फटने वाली अन्य चीजों के नाम बताएं तो फुटबॉल बास्केटबॉल वॉकर आदि रिक्शे वाला वाला बाइक बाइक से क्यों टकराया गलत ढंग से रास्ता बदल रहा था इसीलिए टायर फटने पर किन किन पर प्रभाव नहीं पड़ा तो टायर फटने से रिक्शा और कार पर प्रभाव नहीं पड़ा मोची क्यों रास्ते पर आ गया टायर फटने की आवाज से डर कर मोची रास्ते पर आ गया त्यार पशी प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए जिना कुल पांच मार्क्स पहलो सवाल सुबह खुशबू की लहरें क्या करती है तो सुबह खुशबू की लहरें फूलों से बाहर आकर दौड़ लगाती है बीजू बंजारे क्या करते हैं बंजारे व्यापार के लिए माल सामान लाने ले जाने का काम करते थे कुत्ते के गले में बंधी हुई चिट्ठी लाखा ने कब देखी लाखा ने कुत्ते के गले में बंधी हुई चिट्ठी कुत्ते के बेहोश हो जान कर गिरने के बाद देखी जग में सम्मान कब मिलता है तो जब कथनी और करनी समान होती है तब अलग अलग फूलों की मालाएं किसका प्रतीक है तो अलग अलग फूलों की मालाएं विविधता में एकता का प्रतीक है त्यार पछी छंबर पाँच निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए कोई भी तीन जिना कुल छः मार्क्स है मैं पहला सवाल सेठ ने चिट्ठी में क्या लिखा था सेठ ने लाखा के कुत्ते के गले में बंधी चिट्ठी में लिखा था कि तुम्हारे कुत्ते ने मुझे शुद्ध समेद रुपये लुटा दिए है मेरी दुकान से चोरी किए गए माल सामान को उसने वापस दिलाया है इसलिए मैं खुश होकर इसे मुक्त करता हूँ फूल लगाने वाले सज्जन की कथनी और करनी में क्या अंतर था फूल लगाने वाले सज्जन ने पार्क में एक तख्ती टांग दी थी उस पर लिखा था फूल तोड़ना मना है वहाँ से आने जाने वाले लोग तख्ती को पढ़ते तख्ती पर लिखी गई सूचना के कारण वे फूल नहीं तोड़ते थे एक दिन सुबह लोगों ने तख्ती लगाने वाले सज्जन को ही पार्क में फूल तोड़ते हुए देखा जिस काम को करने से उन्होंने दूसरों को मना किया था उसे वे स्वयं ही कर रहे थे इस प्रकार उन सज्जन की कथनी और करनी में बड़ा अंतर था तेज दुकानदार की कथनी और करनी की पोल कैसे खुल गई एक व्यक्ति एक दुकान से कुछ सामान खरीदना चाहता था वह अपना स्कूटर दुकान के सामने खड़ा कर रहा था दुकानदार ने उसे वहां स्कूटर खड़ा करने से रोकते हुए कहा कि दुकान के सामने सड़क पर स्कूटर खड़ा करना ठीक नहीं है दुकानदार की बात मानकर उसने अपना स्कूटर दूसरी जगह खड़ा किया इतने में दुकानदार का बेटा आया उसने अपना स्कूटर दुकान के सामने सड़क पर ही खड़ा किया परंतु दुकानदार ने उसे मना नहीं किया त्यार पे चौथों हमारे देश में विविधता में एकता कैसे है हमारे देश में रंग रूप वेश और भाषाएं अनेक है तरह तरह के फूलों के गुथने पर नई मालाएं बन जाती है उदाहरण कोयल पपीता पपीहा और बुलबुल -बुल के गाने का राग एक होता है उदाहरण गंगा यमुना ब्रह्मपुत्र और कावेरी आदि नदियां अलग अलग होने पर भी समुद्र में मिलकर एक हो जाती है उसी प्रकार हमारे देश की विविधता में भी एकता है प्रेम ने अलग अलग भाषा और प्रांत के लोगों को एकता में बांध दिया है हमारी राष्ट्रीयता की भावना में एकता है दोस्तों ફરી મળીશું આપણે એકવીસ નવ બે હજાર ચોવીસના રોજ આપણી જે હિન્દી વિષયની એકમ કસોટી છે તેના ઓરિજિનલ પ્રશ્ન બેંકના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે મિત્રો આપણી આ ચેનલ ઉપર અત્યાર સુધીની બધી જ એકમ કસોટીઓના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનના વિડીયો અને પીડીએફ મુકાઈ ચૂક્યા છે આ વિડીયો અને પીડીએફનો અભ્યાસ કરવા માટેની લિંક તમને નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં મળી જશે જરૂરથી તેનો અભ્યાસ કરી લેજો